तो हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपको बताऊंगा जो सूर्यमंडल के ग्रह होते हैं उसके बारे में। जो वो ग्रह होते हैं ना, उसके अलग अलग साउंड होते हैं, वो आपको पता नहीं होगा। तो आज मैं उसी के बारे में बताऊंगा कि सूर्यमंडल के कितने सारे ग्रह हैं, उसके साउंड होते हैं और वो साउंड कैसे होते हैं। तो आज वो ही मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। और ये सब हमने नहीं, ये सब नासा ने किया है। ये नासा बोल रही है, हम नहीं बोल रहे हैं ऐसा। नासा बोल रही है कि ये सब जो है वो है टेक्नोलॉजी का है, ये सब किया हुआ है, वो सब देख के आई है। तो चलिए मैं आज आपको बताऊंगा सूर्य के बारे में। तो चलिए दोस्तों, अब हम किस ग्रह की आवाज़ सुनेंगे। अब हम सुनेंगे, आपने सूर्य की आवाज़ सुन ली है, अब हम सुनेंगे बुध की आवाज़। तो चलिए हम सुनते हैं कि अब बुध की आवाज़ मतलब साउंड कैसा है। तो चलिए अब हम सुनते हैं। तो चलिए। तो हेलो दोस्तों, तो आपको इस ग्रह की आवाज़ सुन के बुध की आपको कुछ पता ही नहीं चला होगा कि क्या है, कैसी आवाज़ आ रही है। तो चलिए अब हम सुनते हैं मार्स मतलब सॉरी मार्स नहीं, विन्यूस मतलब कि शुक्र। तो चलिए अब सुनते हैं शुक्र की आवाज़। तो चलिए। तो हेलो दोस्तों, क्या हुआ, डर गए क्या? डरना मत। आपको लगा कि वो WWE में जो अंडरटेकर आता है वो आ गया, ऐसा लगा ना आपको? डर लगा होगा आपको, जाने बॉक्सिंग की मैच चालू हो। तो चलिए अब इधर ख़त्म करते हैं। और अब हमारी जो नई पृथ्वी, अर्थ मतलब उसका नाम है अर्थ, तो उसकी आवाज़ सुनते हैं कैसी है, आपको भी पता चले कि हमारी पृथ्वी की आवाज़ कैसी है। तो चलिए अब हम सुनते हैं पृथ्वी की आवाज़। तो दोस्तों, कैसी लगी पृथ्वी की हमारी की आवाज़? अच्छी है ना? ऐसे वो सभी दूसरे से उनसे थोड़ी अच्छी होगी, मुझे ऐसा लगता है उन सब से अच्छी होगी। तो चलिए हम आगे अब सुनते हैं मार्स की आवाज़। मार्स मतलब कि मंगल ग्रह की आवाज़। तो चलिए अब सुनते हैं हम मंगल ग्रह की आवाज़। तो चलिए। तो दोस्तों, आपने मार्स मतलब कि मंगल ग्रह की आवाज़ सुन ली। तो चलिए अब हम सुनते हैं एक नए ग्रह की आवाज़ जिसका नाम है जुपिटर। तो अब हम सुनते हैं जुपिटर मतलब कि गुरु ग्रह, गुरु जो सबसे बड़ा ग्रह है उसकी आवाज़। तो चलिए सुनते हैं सबसे बड़े ग्रह की आवाज़। तो चलिए सुनते हैं। तो दोस्तों, आपको कैसा लगा जुपिटर मतलब कि गुरु की आवाज़ सुनकर?
आपको सभी ग्रहों की ऐसी आवाज़ लगती होगी, लेकिन थोड़ा थोड़ा इसमें फेर है, तो अलग है, डिफरेंस है इनमें। तो चलो अब हम सुनते हैं सटूरन, मतलब कि शनि ग्रह जो सबसे सुंदर ग्रह है, सटूरन ग्रह की आवाज़ जो है शनि। तो चलिए सुनते हैं अब शनि की आवाज़। तो चलिए और चलिए। तो दोस्तों आपने सुन ली सटूरन की आवाज़, मतलब कि शनि की आवाज़। तो अब हम शनि की आवाज़ सुन ली, जो सुंदर ग्रह है सबसे। अब हम आगे सुनेंगे कौन से ग्रह की आवाज़ पता है आपको? अब सुनेंगे हम यूरेनस की आवाज़। तो चलिए अब हम सुनते हैं यूरेनस ग्रह की आवाज़। तो उसकी आवाज़ कैसी है आपको पता चले कि यूरेनस की आवाज़ कैसी है। तो चलिए अब सुनते हैं हम यूरेनस की आवाज़। तो दोस्तों आपने यूरेनस की आवाज़ भी सुन ली, यूरेनस ग्रह की आवाज़ कैसी है आपने वो भी सुन ली। अब हम आगे किसकी आवाज़ सुनेंगे पता है आपको? अब आगे हम सुनेंगे नेपच्यून की आवाज़। तो चलिए अब हम सुनते हैं कि नेपच्यून की आवाज़ कैसी होती है। तो चलिए अब सुनते हैं। तो चलिए। तो दोस्तों आपने अब नेपच्यून की आवाज़ भी सुन ली। तो अब हम सुनेंगे सबसे लास्ट वाला ग्रह, जिसका नाम है, क्या आपको पता है? उसका नाम है प्लूटो। तो चलिए अब हम सुनते हैं अब लास्ट वाला ग्रह, सबसे लास्ट ग्रह जिसका नाम प्लूटो है, उसकी आवाज़। तो चलिए सुनते हैं प्लूटो की आवाज़। तो दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो हमारा ये वीडियो वॉच किया आपने, और आपने ये नासा ने जाने हुए सारे प्लैनेट्स के जो साउंड होते हैं वो चार्ज किए थे, और उसने ये किया था। तो आपके सामने मैंने इतना ही किया है। तो ठीक है, अब मैं चलता हूँ। बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय। और आगे मैं भी आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाऊंगा। तो ठीक है, बाय, और मिलते हैं दूसरे वीडियो में। बाय बाय गाइस। राम की आज तक आया नहीं सा।